आर यू सफरिंग फ्रॉम एलर्जिक ब्रोंकाइटिस? उसके लिए बहुत ही अच्छी होम रेमेडीज़ हैं जो हर तरह की एज ग्रुप के लोग कर सकते हैं। सबसे बेस्ट होम रेमेडी ये है कि जो भी लोग इस बीमारी के साथ ग्रसित हैं उन्हें अदरक का पानी उबाल कर पीना चाहिए। आप 2 इंच अदरक का टुकड़ा लीजिए, कम से कम 1.5 लीटर पानी में उसको 15 से 20 मिनट उबालिए। उबालने के बाद आप उसको थर्मस में रख लीजिए और जितना गर्म आप चाय पीते हैं उतना गर्म आप वो पानी पीना शुरू कीजिए। ये नंबर 1 रेमेडी है। इसके साथ आपके लंग्स की इम्यूनिटी काफ़ी ज़्यादा इनहेंस होगी और अस्थमैटिक अटैक्स, एलर्जिक अटैक्स बहुत कम आएंगे। दूसरे नंबर पे सबसे अच्छी रेमेडी है, गुड़ लीजिए, देसी गुड़ कहीं से पता कीजिए, उसके साथ आप सूखी हुई अदरक का पाउडर, सौंठ का पाउडर मिलाइए और उसकी छोटी छोटी टैबलेट्स बना के रख लीजिए। जब भी आप खाना खाएं, खाना खाने के बाद 2-3 टैबलेट्स हमेशा मुंह में डाल के चूसते रहिए। ये आपको एलर्जिक ब्रोंकाइटिस से बहुत ही अच्छी राहत दिलाएगी। तीसरे नंबर पे सबसे ब्यूटीफुल रेमेडी है दालचीनी पाउडर, 1 चम्मच का चौथा हिस्सा और थोड़ा सा हनी, देसी शहद आपको पता करना है कहीं से। इन दोनों को प्रॉपरली अच्छे से मिक्स कीजिए और सुबह उठते ही खाली पेट आप इसका दालचीनी पाउडर और शहद का सेवन कीजिए। ये 3 रेमेडीज़ बहुत ही वंडरफुल रेमेडीज़ हैं। आपको बहुत ही जल्दी आपके ब्रोंकाइटिस अस्थमा के साथ होने वाली जितनी असहनीय दर्द है उससे आपको मुक्ति दिलाएंगी। थैंक यू सो मच।